हेलो भाई लोगों, आज हम आए हैं ओरिजिनल का एसी देखने जिसमें गैस लीकेज है। दोनों वाल लीकेज हो गए हैं इसके नट की तरफ से, और ये गिलेरी ने इसमें घोंसला बना लिया जिसकी वजह से इसमें आग भी लग गई है, शॉर्ट सर्किट हो गया है। और ये ओरिजिनल का एसी है जिसका वज़न है 105 किलो। ये हमने इसकी वायरिंग कर दी रिपेयर, और इसकी गैस निकलने का कारण था कि ये स्टैंड पे से क्या लटक गई थी मशीन, तो उसका जो वेट आया ना उसकी वजह से ये लटक गई मशीन। और आप टेक्नीशियन भाइयों मेरे को एक बात बताना, इसमें 3 किलो गैस लग गई है। ये कैन वाली जो गैस डालते हैं ना, ये ज़्यादा गैस लगती है, तो 3 किलो गैस लग गई इसमें। तो कस्टमर से कितना चार्ज करें? वैसे तो नॉर्मली 3500 लेते हैं, बताएं कितना लें।